हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अगर अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं और आपको पीछे साउंड की प्रॉब्लम हो रही है, यानी पीछे नॉइज़ काफ़ी आ रहा है, तो दोस्तों इसके लिए आपको एक सिंपल सा फंडा है। एक आपको ऐप डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर पर जाना है और सिंपली आपको यहाँ पे सर्च बार में लिखना है लेक्सिस ऑडियो एडिटर। ये देखो, ये आ गया। ये मेरे पास पहले से इंस्टॉल है और मैं इसे यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों, ये बहुत ही मस्त ऐप है। यहाँ पे आप अपना जो साउंड रिकॉर्ड करते हो वो विदाउट नॉइज़ होता है और क्लियर होता है।